क्या तुमने कभी सोचा है कि हमारे हड्डियों से चटकने की आवाज़ क्यों आती है? तो देखो, हमारे हड्डियों में जॉइंट्स होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच में चिपचिपा गाढ़ा सा लिक्विड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। पर होता क्या है कि जब हम फिजिकल एक्टिविटीज़ करते हैं तो ये हमारी हड्डियों को खींचते हैं, जिससे इन जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचेगा और खींचने के वजह से उस लिक्विड में एयर बबल्स बन जाते हैं। और जब ये बबल बनते हैं और फूटते हैं तो इनसे चटकने की आवाज़ आती है। कुछ लोग सोचते हैं कि हड्डियों को चटकाने से अर्थराइट्स हो सकता है और हड्डियाँ कमज़ोर हो सकती है, पर ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ एक नॉर्मल फिजिकल एक्सरसाइज है। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए फैक्ट राजा को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें।